अस्सलाम वालेकुम भाईजान ये देख लें आप, बिल्कुल साफ़ सुथरा पीस है, बहुत कम चला हुआ पीस है। ये डब्बा पैक जैसे पीस हैं, ये जापानी पीस हैं, ठीक है, ओरिजिनल पीस हैं, ओरिजिनल जोकी के सारा सामान जानवन है। यार इसको ज़रा पलटना है यार, पीस को, इसको इस तरफ थोड़ा बाहर निकाल के पलट दे। ये नीचे से भाई इसकी कंडीशन है, हर चीज़ मशीन की ओरिजिनल लगी हुई है। ये चीज़ें सब चीज़ें ओरिजिनल जापानी ये पीस हैं, समझ लें आप, डब्बा पैक पीस है। ये सब चीज़ें जानना है, इसके कवर शो